चोखा मेला के हड्डी से विट्ठल की आवाज़ आती थी। महाराष्ट्र के एक प्रसिद्ध भक्त चोखा मेला थे, जो एक दीवार उठा रहे थे और दीवार जो है गिर गई और उसमें कई मजदूरों के साथ वो भी जो है उसी में दब गए। और नामदेव के वो शिष्य थे, तो नामदेव जी ने ये विचार किया कि लाओ चोखा मेला की हड्डियों को समेट करके और समाज बना दी जाए। तो नामदेव आए और अब उसमें कई मजदूर दबे हुए थे, उसमें कौन सी हड्डी चोखा मेला की है, इसकी पहचान कैसे हो। तो नामदेव जी ने कहा कि भाई चोखा मेला की हड्डी को इकट्ठा करो और उनकी हड्डी से विट्ठल विट्ठल की आवाज़ निकलेगी। तो जिस हड्डी में विट्ठल की आवाज़ निकलेगी वो चोखा मेला की हड्डी है। तो फिर लोगों ने क्या किया, चोखा मेला की हड्डी को उठाया और उसमें जो है विट्ठल विट्ठल की आवाज़ निकलती थी। तो सारी हड्डियों को इकट्ठा करके फिर समाज बनाई गई। कहने का मतलब यह है कि जो है चोखा मेला जो है विट्ठल में लिप्त हो गए थे। जय श्री राम।